Good morning, students. This video session is for class 2nd student, subject mathematics, chapter number 1, numbers and numeration. This is our summary lecture number 3. Today's topics are very short answer type questions based on chapter number 1, numbers and numeration. Aaj beta hum har tarah ke short answer type questions karenge, very short answer type questions hamare chapter numbers and numeration mein. So टुडेज सब टॉपिक्स आर फिल इन द ब्लैंक्स. हम फिल इन द ब्लैंक्स के फॉर्म में उसे करेंगे. राइट ट्रू और फॉल्स, चूज द करेक्ट आंसर एंड मैच द फॉलोइंग. नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल द क्वेश्चन इज फिल इन द ब्लैंक्स. सो बेटा इन दिस व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू रीड द स्टेटमेंट वेरी केयरफुली एंड आफ्टर दैट यू हैव टू अंडरस्टैंड इट एंड देन फिल द ब्लैंक. द प्लेस वैल्यू ऑफ 3 in 235 is dash. So beta, you know that to find out the place value we need its places. Okay, so first of all I have written here places, ones, tens and 100. So you can see that 3 is at tens place. So to find out the place value we will multiply 3 by 10. So the place value of 3 in 235 is 30, 3 multiplied by 10. Okay beta. Now in B part, we have a question, the smallest two digit number is dash. Smallest means सबसे छोटा. ऐसा number जो सबसे छोटा है और वो two digit का number है. That is 1010. Okay. Now the numeral for 501 is dash. Numeral means number. Okay. So we have to write the number for the number name 501. So how we will write it? 501. Now in D part, we have to write the number name for 409. So how we will write? We will write its spelling FOUR4HUNDRED100NINE9. Now in E part, the face value of 7 in 470 is dash. Because we have to write down its face value. और मैम ने आपको पहले ही बताया था बेटा, जब भी हमें फेस वैल्यू लिखनी होती है तो जिस नंबर की फेस वैल्यू लिखनी है वो नंबर ही उसका फेस वैल्यू होती है. सो 7 चाहे वो किसी मर्जी प्लेस पर हो तो उसकी फेस वैल्यू हमेशा 7 ही रहेगी. ओके. नाउ इन एफ पार्ट, इफ वी एड 1 टू एनी ऑड नंबर वी गेट डैश नंबर. अगर बेटा हम ऑड नंबर में 1 ऐड करें तो हमें कौन सा नंबर मिलेगा, इवन नंबर मिलेगा या ऑड नंबर मिलेगा, बताइए. दैट इज इवन नंबर. जब हमने सपोज 3 के अंदर अगर हम 1 ऐड करेंगे तो हमें आंसर मिलेगा 4, वो हमारा इवन नंबर होगा. ऐसे ही अगर हम 7 में 1 ऐड करें तो हमें आंसर क्या मिलेगा, 8, वो भी हमारा इवन नंबर है. इट मींस जब भी हम ऑड नंबर में 1 ऐड करते हैं तो हमेशा जो हमें नंबर मिलता है वो क्या होता है, इवन नंबर. ओके. और अगर हम इसके उल्टे की बात करें, लाइक अगर हम ऐड करें 1 इवन नंबर में तो हमें कौन सा नंबर मिलेगा, ऑड नंबर. नाउ इन जी पार्ट, द नंबर व्हिच कम्स बिटवीन 199 एंड 201 इज डैश. ऐसा नंबर जो 199 और 201 के बीच में आए वो नंबर कौन सा होगा, that is 200. Okay. Now in H part, how many digits are there in 190? 190 में हमने कितने digits use किए हैं? देखिए हमने एक 1 use किया, 1 digit हो गया. हमने 9 use किया, 2 digits हो गए. और 0 use किया, 3 digits. So how many digits we have used in 190? That is 3 digits. Okay. Now, numbers ending with 1, 3, 5, 7 or 9 are called dash numbers, odd numbers. Ending means ones place digit. Okay, beta? Aise numbers jinka ones place jo hai, wo 1, 3, 5, 7 or 9 hoga, wo kaun se numbers hote hain? Odd numbers. Okay? Now, in J part, E is the dash letter in English alphabet. We all know alphabets na, A, B, C, D, E. So E is at what position beta? Let's count. Okay, A first position, B second position, C
third position, D fourth position, and E fifth position. So we will write here fifth. So E is the fifth letter in English alphabet. Now question number 2. Write T for true and F for false statement. True मतलब जो सही है statement और false मतलब जो statement आपकी गलत है. So let's see. In A part we have given when we add one to any even number we will get odd number. जब हम even number में one add करते हैं तो हमें odd number मिलता है. तो बताइए बेटा this statement is true or false? That is true. So we will write T here. Okay. Now in B part, 20 is an even number. अब वो कह रहा है हमें कि 20 जो है वो even number है. तो बताना है हमें कि ये true है statement या false है. So we will see its ones place and ones place digit is 0. Okay. So this number is even number. That is true. Now 345 comes just after 342. अब देखो बेटा ये क्या कह रहा है. हमें ये कह रहा है कि 345 आता है 342 के एकदम बाद. जस्ट का मतलब होता है एकदम. 345 342 के बाद आता है. ये बात बिल्कुल ठीक है. बट ये हमें क्या कह रहा है. ये कह रहा है कि 345 आता है 342 के एकदम बाद. और 342 के एकदम बाद तो क्या कौन सा नंबर आता है. 343. So this statement is false. Okay. Now in D part, the number between 810 and 812 is 811. Yes, 810 or 812 के बीच में कौन सा नंबर आता है. 811. So this statement is true. So we need to understand the meaning of the statement and then we will finalize that the given statement is true or false. So this statement is true. Now some more examples. In E part, the numbers which cannot be grouped in twos are called even numbers. Jin numbers ko hum 2-2 ke group mein nahi bana sakte, kya wo numbers even numbers kehlate hain? No. मैम ने आपको बताया था कि जो इवन नंबर्स होते हैं वो 2-2 के पूरे पूरे ग्रुप बनाते हैं, है ना. और जो ऑड नंबर्स होते हैं वो कोई ना कोई नंबर हमें लीव करके देते हैं. तो इसलिए ये स्टेटमेंट क्या हो गई बेटा, फॉल्स. नाउ इन इफ पार्ट, असेंडिंग ऑर्डर मींस अरेंज द नंबर्स फ्रॉम स्मॉलेस्ट टू ग्रेटेस्ट. असेंडिंग ऑर्डर का क्या मतलब है कि हम नंबर्स को अरेंज करते हैं छोटे नंबर से लेकर बड़े नंबर तक. Okay, and that is true. Now, in G part, the number that comes later while counting is always a smaller. वो number जो counting में बाद में आता है, जब हम counting बोलते हैं, तो जो number बाद में आता है, क्या वो छोटा number होता है? No, वो हमेशा greater number होता है. So इसलिए ये statement क्या हो गई बेटा, false. Now in H part, 100 ones means 100 is equal to 10 tens. 10 tens means 10 multiplied by 10, that is equal to 100. So this is right. So we will write true. Now in I part, in number 220, the place value of 2 is same in both the places. यहाँ पर आप देख सकते हो बेटा कि 2 हमें दिया हुआ है 2 places पे. टेंस प्लेस पे और हंड्रेड्स प्लेस पे. ओके, बट प्लेस वैल्यू जो है वो प्लेस के अकॉर्डिंग क्या हो जाती है, चेंज हो जाती है. और इसने क्या बोला है कि द प्लेस वैल्यू ऑफ टू इज सेम इन बोथ द प्लेसेस एंड दैट इज नॉट ट्रू. इट मींस दिस इज फॉल्स. आफ्टर एवरी ओड नंबर देयर इज एन इवन नंबर. यस, ऑड नंबर का जो नेक्स्ट नंबर होता है वो इवन होता है, इवन का नेक्स्ट ऑड होता है, फिर ऑड का नेक्स्ट इवन होता है. सो दिस इज ट्रू. नाउ इन के पार्ट, शॉर्ट फॉर्म. शॉर्ट फॉर्म मींस ओरिजिनल फॉर्म. मैम ने आपको बताया था 300 प्लस 60 प्लस 7 इज 369. वो कह रहा है कि जो शॉर्ट फॉर्म है 300 प्लस 60 प्लस 7 की वो होगी 369. नो,
ये गलत बता रहा है हमें, क्योंकि स्टेटमेंट में क्या होना चाहिए था, 367 होना चाहिए था, बट ये कह रहा है 369, सो दिस इज फॉल्स. द ग्रेटेस्ट टू डिजिट नंबर इज 99. सबसे बड़ा टू डिजिट का नंबर कौन सा है? 99, क्योंकि 99 में जब हम 1 ऐड करेंगे तो हमें क्या मिलेगा? 3 डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर मिलेगा. ठीक है बेटा, सो दिस स्टेटमेंट इज ट्रू. सो यू अंडरस्टूड बेटा हाउ वी हैव टू फाइंड आउट द गिवन स्टेटमेंट इज ट्रू और फॉल्स. फर्स्ट यू नीड टू अंडरस्टैंड इट्स मीनिंग एंड देन डिसाइड द गिवन स्टेटमेंट इज ट्रू और फॉल्स. नाउ चूज द करेक्ट आंसर. हियर वी हैव गिवन 319 कैन बी रिटन एज. नाउ बेटा वी हैव गिवन 4 ऑप्शंस. ओके, नाउ वी हैव टू डिसाइड विच वन इज करेक्ट. 319, हाउ वी विल राइट इट? इन ए पार्ट वी हैव गिवन 309, देन इन बी पार्ट 319, सी 390 एंड इन डी 300. और उसने हमसे क्या पूछा है? 319. सो विच वन इज करेक्ट? बी पार्ट इज करेक्ट. ओके बेटा, नाउ इन बी क्वेश्चन नेक्स्ट ऑड नंबर ऑफ 69 इज डैश. अब ऑड नंबर बताना है हमें 69 का. ठीक है, नेक्स्ट ऑड नंबर. तो 69 के बाद उसने हमें ऑप्शंस क्या दिए हैं? ए में बताया है 68, बी में 69, सी में 70 और डी में 71. तो 69 के बाद 1 नंबर लीव करके हमें नेक्स्ट ऑड नंबर मिलेगा एंड दैट इज 69 के बाद क्या आता है? 70. और 70 हमारा इवन नंबर है, उसे आप छोड़ दीजिए. देन 71, सो वी विल टिक डी पार्ट. नाउ इन सी पार्ट 40 टेंस मींस, 40 टेंस मतलब 40 मल्टीप्लाइड बाय 10 एंड दैट इज इक्वल टू 400. और इसने हमें ऑप्शंस में क्या क्या दिया है? ए में है 4, बी में 40, सी में 400 और डी में 14. सो 40 टेंस मींस 400, सो वी विल टिक सी पार्ट. Now in D, 99 plus 1, जब भी हम किसी नंबर में 1 प्लस करते हैं तो उससे नेक्स्ट नंबर हमें मिलता है. तो 99 का नेक्स्ट नंबर क्या होता है? 100. ओके, सो 98 फर्स्ट ऑप्शन में है, B में 99, C में 101 और D में 100. सो D पार्ट इज करेक्ट. Now in E पार्ट डिसेंडिंग ऑर्डर मींस, डिसेंडिंग ऑर्डर we have options A smallest to greatest, B greatest to smallest, C smaller to greater and D none of these का मतलब होता है कि इनमें से कोई भी नहीं. ठीक है बेटा, तो smallest to greatest तो हमारा ascending order होता है ना, और greatest to smallest क्या होता है? हमारा descending order. और smaller to greater तो कोई होता ही नहीं है. okay, so B part is correct. now in F part the place value and face value of 0 is always. Face value और place value 0 की क्या होती है? Same होती है बेटा. क्यों? क्योंकि 0 को जब हम place value निकालते टाइम किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो उस नंबर को क्या कर देता है? 0 कर देता है. इसलिए एक 0 ही ऐसा है जिसकी place value और face value हमेशा 0 रहती है और हमेशा same रहती है. So C is the correct option. So, question number 4, match the following. Here we have given numbers 403, 145, 999 and 1000. And at another side, in A part, we have given 999. In B part, 400 plus 00 plus 3. In C part, 1000. And in D part, 100 plus 40 plus 5. So, we have given two number names and two expanded forms. So, let's start from 1. 403. So this is the expanded form. We have to find out its expanded form. 400 plus 00 plus 3. So we will write 1 here at B part. Okay. Now 145 again. In D part we have given the expanded form of 145. So in D part we will write 2. Okay. 999 means 999. And in A part its number name is given, so we will write 3 there. And 1000. 1000 is C part, so we will write 4 there.
And beta, you need to learn the spelling of thousand also, and that is, all of you speak with me, thou, sand, send, thousand, thousand. Okay, beta. Now today's homework, beta. Do assignment number 3 of chapter number 1 given on Edquark website. Ma'am, आपका एक test ले चुकी है बेटा, एक और test आपका Tuesday को होगा. Okay, तो आपने उसके लिए अपनी समरी लेक्चर नंबर 2 और 3 को बहुत अच्छे से रिवाइज करना है. ओके, और असाइनमेंट्स जो मैम ने आपको नंबर 2 और नंबर 3 असाइनमेंट दिया है उसे भी आपने बहुत अच्छे से रिवाइज करना है. ओके बेटा, सो यू विल गेट गुड मार्क्स. थैंक यू.